तो गाइस तुम्हारे को एक चीज़ दिखाता हूँ, लोगों के फ्रिज में पानी की बोतल्स वगैरह ये सब खाने पीने के सामान है। तो गाइस हमारे फ्रिज में देखो क्या रहता है, देख रहे हो इसको, छिपकली, पता नहीं कैसे घुस गई। देखो बाकी सब सामान है पर ये छिपकली देखो कैसे गाइस, देखो छिपकली रहती है हमारे फ्रिज में। ये भी मज़े ले लिए गर्मी के पूरे, देख रहे हो तुम। इसे कहते हैं भाई गर्मी के असली मज़े। सही है भाई, ले ले मौज हमारे राज में। पता नहीं घुसी कैसे, मैं तो यही नहीं समझ आ रहा।